अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम आपके लिए इंतहाई ज़बरदस्त और लाजवाब किस्म की वीडियो लेके हैं जिसमें हम आज आपको बताएंगे कि दुशानदार किस तरह बनाया जाता है। क्योंकि आगे सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो रहा है जिसमें स्मोक वगैरह और नज़ला ज़ुकाम फ्लो और इस तरह की मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ उसमें आएंगी। तो उसके लिए हमने इंतहाई ज़बरदस्त और लाजवाब किस्म का दुशानदार तैयार किया जिसमें हम अपने नाज़रीन को मुख्तलिफ़ अद्वियात के नाम और मुख्तलिफ़ चीज़ें अकेली और वाज़ह करके बताएंगे। इससे आपने तैयार कर लेना है तो इंशाल्लाह अल्लाह की रहमत से बहुत जल्द और ज़बरदस्त किस्म का अफाका आएगा। तो हम अपने नाज़रीन को बताएंगे ये जो हम वीडियो बना रहे हैं ये भी अपनी शॉप से बना रहे हैं, इसलिए साथ ही मेन रोड जिसमें ट्रैफिक का बहाव काफ़ी ज़्यादा उससे शोर वगैरह आता है। तो उसके लिए हम आपसे पहले ही माज़रत खाएँ क्योंकि हम ये अपनी दुकान से लाइव वीडियो बना रहे हैं। तो चलिए नाज़रीन हम अपने नुस्खा की तरफ चलते हैं। तो इसमें सबसे पहले जो हमने चीज़ इस्तेमाल की है तो ये मेरा भाई कैमरा ज़रा जूम करके दिखाएगा। ये इसे बोलते हैं ख़त्मी, इसे ख़त्मी बोलते हैं। ये खुशक ख़त्मी है। ये हमने तकरीबन 3 ग्राम के करीब इसका वज़न है। इसके जो साथ पड़ी हुई है इसे बोलते हैं ग्लो। ये ग्लो खुशक है, ये इंतहाई ज़बरदस्त और अच्छी चीज़ है। जितने भी पुराने बुखार वगैरह जो अंदर का बुखार है उसे भी कवर करती है। तो चलिए इससे आगे हम दिखाते हैं आपको। ये है बरगे बांसा, इंतहाई ज़बरदस्त और मशहूर तरीन ये जड़ी बूटी है। ये जो बांस होता है उसके पत्ते होते हैं तो इसे बरगे बांसा बोलते हैं। ये मैंने लिया है 10 ग्राम। इसके साथ जो पड़ी हुई है अंजीर, ये इसके हमने 2 पीसेस लिए हैं अंजीर के, क्योंकि ये सुन्नत भी है और ये नज़ला ज़ुकाम बुखार और मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों में यूज़ होती है। ये दिमाग के लिए बहुत अच्छी और इंतहाई लाजवाब किस्म की चीज़ है। तो चलिए नाज़रीन हम आपको आगे बताते हैं। ये जो जड़ी बूटी पड़ी हुई है इसे परशोशा भी बोलते हैं, हंसराज भी बोलते हैं। इससे आपकी शनाख्त देख लें। आम पंसार स्टोर से कहीं से भी आसानी के साथ मिल जाएगी। इसे बोलते हैं परशोशा। और ये जो साथ पड़ा हुआ है इसे बोलते हैं अमलतास। ये तकरीबन दोनों 5-5 ग्राम, ये 10 ग्राम है अमलतास, परशोशा 5 ग्राम है। इसके साथ ही पड़ा हुआ है सना मक्की, जिसे बरगे सना मक्की बोलते हैं। ये इंडियन है, बिल्कुल साफ़ है, इसमें कोई तीला वगैरह या इस किस्म की कोई भी चीज़ नहीं पड़ी हुई। इसके साथ ही जो हम आपको दिखा रहे हैं ये सौंफ है। ये सौंफ की कम से कम मकदार 5 ग्राम होगी। इसके साथ जो पड़ी है अजवाइन, ये अजवाइन देसी है तो अजवाइन की क्वांटिटी है 5 ग्राम। इसके साथ ही जो हम आपको बताएंगे ये सारी चीज़ें आपने ऐसे वीडियो दिखा दें या उन्हें आप इन चीज़ों के नाम बता दें, आपको किसी भी पंसार स्टोर के आसानी के साथ मिल जाएंगी। ये है मलट्ठी। मलट्ठी ये आपने अच्छी मोटे वाली लेनी है, बारीक और वो कमज़ोर मलट्ठी नहीं लेनी। उसके अंदर सफूफ कम होता है, इसके अंदर जोर ज़्यादा अच्छा और ज़बरदस्त निकलेगा। ये पड़ा हुआ है बरगे गाउसबान, ये गाउसबान के पत्ते हैं। तो ये इंतहाई ज़बरदस्त और लाजवाब चीज़ है। दिमाग की क़ुव्वत मुदाफ़ित को बढ़ाती है। जो दिमाग के अंदर रेशा बलगम वगैरह या मुख्तलिफ ऐसी चीज़ें जो दिमाग के अंदर होती हैं इसे क्लियर करती है। ये है लसूड़ियाँ, इसे हिकमत की ज़बान या जिसे बोले हर्बल की ज़बान में इसे लौकिस पस्तान भी कहा, इसके लौकिस पस्तान के नाम से इसकी मजूर आती है। इसे लसूड़ियाँ भी बोला जाता है। इसके साथ ये पड़ा हुआ है मनक्का। मनक्का आपने लेना है मोटा मनक्का, ये साफ़ और अच्छा मनक्का होना चाहिए। इसकी क्वांटिटी है 5 ग्राम। तो इसके साथ पड़े हुए हैं अनाब। अनाब लिए हैं मैंने ईरानी, अनाब अच्छे वाले लेने हैं ईरानी, इसमें हल्की क्वांटिटी भी आती है। ये जो आपके सामने पड़ेंगे ईरानी अनाब है, 1 नंबर और अच्छे अनाब हैं। तो ये आपने लेने हैं 5 ग्राम। इसके साथ ये जो जड़ी बूटी पड़ी हुई है इसे बोलते हैं ख़त्मी। ये भाई जूम करके आपको कैमरा दिखा रहा है तो इसे ख़त्मी बोलते हैं। ये नज़ला ज़ुकाम के लिए इंतहाई ज़बरदस्त और मुजर्रब तरीन चीज़ है। तो भाई अब आपको एक मरतबा सारी चीज़ों का वैसे बेसिकली दिखा रहा है तो मैं आपको बताऊँ इसे बनाने का तरीका इंतहाई ज़बरदस्त और आसान है। ये आपने सारी चीज़ें एक नॉर्मल किस्म का बोल ले लेना है, जो आप जिसे बोलते हैं पतीली वगैरह या इस तरह की कोई भी हंडिया वगैरह ले लें, उसका ऊपर ढकना मौजूद हो। तो ये सारी चीज़ें आपने पहले एक पानी के बर्तन में इकट्ठी कर लेनी है। उस बर्तन में डाल के उसके अंदर साफ़ और अच्छा पानी डाल के उसे अच्छे तरीके से हिला लेना है। हिलाने के बाद इसके अंदर जो मिट्टी वगैरह वो निकल जाएगी। इसके बाद दोबारा आपने पानी डालना है। तो उसमें आपने ऐसा करना है कि सारी चीज़ों को इकट्ठा करने के बाद आपने
इन सारी चीज़ों को अलग अलग से एक एक करके बारी बारी डाल लेना है। पानी जब गर्म हो जाएगा उसके अंदर तकरीबन आपने 4 से 5 कप पानी डाल के गर्म कर लेना है। जब पानी बिल्कुल गर्म हो जाएगा उसके बाद ये सारी चीज़ें आपने केली केली के डाल लेनी है। उसके बाद से आपने अच्छे तरीके से डाम देना है। बर्तन जो बॉयल करने वाला है उसके अंदर ढक्कन के ऊपर रख इसे डाम देना है। कम से कम 5 से 7 मिनट तक इसे स्टीम होने दें। और जब ये बिल्कुल पानी के साथ बॉयल हो जाएगा तो फिर आपने इसे चूल्हा बंद करके उतार लेना है, ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद तरीका इसका बिल्कुल आसान और ईजीली है। आपने इसे उतार लेना है, उतार के एक कप आपने पानी लेके उसे इसमें से निकाल लेना है भून के। ये बाकी सारी मेडिसिन डाल के वैसे ही इसे डाम के दोबारा रख देनी है ताकि ये दूसरी मरतबा भी इस्तेमाल हो सके। इंशाल्लाह ताला ये पहली ही आपको मिकदार ही बताएगी इसका फ़ायदा और अफादियत इंशाल्लाह पहली बार ही आपको साफ़ होकर नज़र आ जाएगा। तो नाज़रीन उसके बाद आपने जो कप मिल जाएगा, अगर तो आप उसे वैसे इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल आसानी के साथ कर सकते हैं। अगर नहीं तो उसके साथ आप अगर शुगर यूज़ करना चाहते हैं 1 चम्मच शुगर डाल लें। अगर शुगर से भी अच्छी चीज़ है शहद, अगर आपको शहद मिल जाए तो वो बहुत ही लाजवाब चीज़ है। तो उसके अंदर आपने 1 चम्मच शहद का डाल लेना है। तो वो शहद आपने हिलाने के बाद उस सफ़ूफ को आप पिए इंशाल्लाह ताला। ऐसे करें अभी पी कर 1-2 घंटे बाद, कम से कम जब आपने यूज़ करना है 1-1 घंटे के बाद आपने चीज़ें इस्तेमाल करनी है। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला के फजल व करम से बेहतरीन और लाजवाब किस्म का नुस्खा हमने आपके साथ शेयर किया। तो इसलिए नाज़रीन हम आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया। और तमाम दोस्त हैं आपसे गुजारिश है कि जिन्होंने हमारा चैनल देखा है वो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और ताकि हम इंशाल्लाह आपको आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियो आपको मिल सके। तो नाज़रीन ये नुस्खा इंतहाई ज़बरदस्त है क्योंकि अब जो मौसम आ रहा है इसमें ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होगा क्योंकि ये सर्दियों का सीज़न में बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम हो भी रहा है। तो आगे चल के ये बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होगा भी। तो इंशाल्लाह हम अपने अजीज़ पंसार स्टोर से आपका शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया और अजीज़ हेल्थ केयर के नाम से जो हमने चैनल बनाया इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।